आ रही है। इसमें एक प्रॉब्लम है कि जब ये इंजन रेस करते हैं तो कटकटाहट काफ़ी तेज़ आवाज़ आ रही है। तो ये सारा काम इसका हो चुका है। इंजेक्टर फेल था इसका, चारों इंजेक्टर बना है, काम हुआ इसका। रेल प्रेशर चेंज हुआ है। डीआरबी स्विच जो होती है इसको भी चेंज करके देख लिए हैं। पंप की सर्विस हो चुकी है। तो काफ़ी इसमें खर्च हो चुका है, लेकिन अभी फॉल्ट इसका सही। तो नमस्कार दोस्तों, मैं नितिन, मेरा यूट्यूब चैनल नितिन ऑटोमोबाइल्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पे आपको कार से रिलेटेड जो भी फॉल्ट होता है, फॉल्ट को पकड़ेंगे, उसको क्लियर करेंगे, उसको सॉर्ट आउट भी करेंगे। इसका जो भी प्रॉब्लम है सही करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि कोई ऐसी वीडियो लाऊं तो सब। क्लच दबा के स्टार्ट कर। ये गाड़ी स्टार्ट हो गई। अब हम इसको रेस लेते हैं तो इसमें कटकटाहट की आवाज़ आएगी। हम आपको आवाज़ क्लियर कराते हैं। रेस ले, रेस ले। ये फॉल्ट है इसमें। और हम आपको बैक साइलेंसर की तरफ दिखाते हैं। इसमें ब्लैक स्मोक भी आ रहा है, ब्लैक। ये चीज़ ठीक है। तो बस कर रहने दे, ठीक है। फॉल्ट है, हम आपको बता रहे हैं प्रॉब्लम हैगा, ठीक है। चालू है। ये हम एयर क्लीनर की जो टर्बो वाली जो पाइप है इसको हम निकालते हैं। और इसके नीचे दो पाइप लगी है, दिखाओ, ठीक है। ये दो पाइप लगी है नीचे और ऊपर, ठीक है। तो इसमें एक मेन होती है जो आती है फ्यूल पंप, मतलब हैंड प्राइमर पंप से, यहाँ से आती है यहाँ। तो इसमें क्या हो गया है, किसी भाई ने इसमें गलती किया है, ठीक है। इसमें गलती ये हुई है कि जो पंप से, यह हैंड प्राइमर पंप से जो आता है पाइप, वो यहाँ रिटर्न वापसी वाले लाइन में लग गया है। जो हाई प्रेशर पंप से आता है रिटर्न, वो रिटर्न वाले में मेन पाइप लग गया है। ये हैंड प्राइमर वाला जहाँ से डीजल सक करता है हाई प्रेशर पंप, वो सक के बजाय रिटर्न दे दिया है। और ये जो रिटर्न वाली पाइप है वो मेन पाइप में लगा दिया है, ठीक है। तो यही फॉल्ट है। लेकिन ये गाड़ी फिर भी स्टार्ट होती थी, इसके लिए इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा था, ठीक है। गाड़ी स्टार्ट फर्स्ट क्लास स्टार्ट भी होती थी, चलती भी थी, और इसके लिए इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा था। और फॉल्ट यही है, ठीक है। तो हम फॉल्ट को, अभी पाइप को हम ऊपर से नीचे कर देंगे, जो सही जगह, जो सही लोकेशन होता है वहाँ लगा देंगे, और गाड़ी बिल्कुल सेट हो जाएगी, ठीक है। ये ठीक है। ये जो कि रिटर्न पाइप है, ये फ्यूल टैंक जो होता है, वो टैंक से ये हाई प्रेशर से फ्यूल टैंक तक रिटर्न तेल जाएगा इस पाइप से। और ये जो है, ये हाई हैंड प्राइमर पंप मारेंगे, इधर दिखाओ, डीजल दिखाओ। ये जब हम मारेंगे, तेल पंप मारेंगे तो यहाँ से डीजल निकलेगा। तो ये मेन वाला जो है ऊपर लगेगा, और ये हम इसको नीचे कर देंगे, रिटर्न पाइप, और मेन पाइप जो है ऊपर लगा देंगे, ठीक है। अब हम गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, उसके बाद दिखाते हैं आपको। एक मिनट, चलो स्टार्ट करो, क्लच दबा के स्टार्ट करो। ये गाड़ी स्टार्ट हो गई, ठीक है। अब थोड़ा देर तक चलने दे भाई, ठीक। सर साउंड देखिए, बिल्कुल स्मूथ हो चुका है। अभी हम चला के देखेंगे। गाड़ी चलाने पे, रुक जा, गाड़ी चलाने पे बहुत ही ज़्यादा कटकट की आवाज़ आ रही थी। तो हम इसकी टेस्ट ड्राइव लेंगे, उसके बाद इसके पहले चलते हैं पीछे। रेस करो, रेस कर, रेस कर, रेस कर। अभी धीरे, थोड़ा थोड़ा आ रहा है धुआं, अभी वो सही हो जाएगा, मुश्किल नहीं है। अभी हम 10 मिनट बाद इसको 10 मिनट चलाएंगे गाड़ी को, ये ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। ड्राइव लिया है, गाड़ी बिल्कुल ओके हो चुकी है, आवाज़ नहीं है, और गाड़ी बिल्कुल स्मूथ चल रही है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिए।